नमस्कार। सुधा नेचुरल हीलिंग में आप सबका स्वागत है। आज हम बात करेंगे ड्राई एंड वेट कॉफ के बारे में। ये वेट कॉफ जो है सबको मालूम होता है, ये कोल्ड और कॉफ के साथ में ही आता है और ये लंग कोल्डनेस की वजह से होता है। ठीक है, लंग में भी कोल्डनेस हो सकता है या बॉडी में कहीं पे भी कोल्डनेस हो तो वो वेट कॉफ होता है और फ्लम भी बाहर आता रहता है। जब भी खांसी आती है तो फ्लम भी बाहर आता है ना। तो ये वेट कॉफ है। तो वेट कॉफ के लिए मैंने ऑलरेडी एक कोल्ड कफ थ्रोट इन्फेक्शन का भी वीडियो बनाया है। उस वीडियो में भी मैंने बहुत कुछ कवर किया है। अगर कोल्ड कम हो गया उसके बाद कफ जो है वो कम नहीं हो रहा, वो बहुत सता रहा है, ऐसे सिचुएशन में ये वेट कॉफ के लिए क्या करना है। ठीक है, इसके बाद हम ड्राई कॉफ का भी देखेंगे। ये वेट कॉफ के लिए यहाँ पे जो भी मैंने कलर्स लगाया है ये सब लंग रिफ्लेक्स है इंसेक्ट सिस्टम में, सुजोक इंसेक्ट सिस्टम में। और ये 10 एलिमेंट कलर थेरेपी में मैंने ये सब ट्रीटमेंट के लिए प्रोटोकॉल दिया है। ठीक है, और यहाँ पे मैंने लेफ्ट हैंड में इंडेक्स फिंगर और लिटिल फिंगर में मैंने स्काई ब्लू दिया है, इसलिए ताकि लंग को थोड़ा फायर एलिमेंट दें, गर्मी दें। और यहाँ पे जो वायु तत्व बहुत ज़्यादा है उसको थोड़ा कम करने के लिए। और रिंग फिंगर में रेड इसलिए दिया है ताकि वो सेंसिटिविटी कम हो जाए, और रेड इसलिए दिया है ताकि डायरेक्शन प्रॉपरली हो जाए, ताकि वो फ्लम या जो भी अंदर है वो बाहर चले जाए। यहाँ पे जो है ऑरेंज दिया है वो है राइट हैंड रिंग फिंगर। ये तो पृथ्वी तत्व का फिंगर है। यहाँ पे ऑरेंज इसलिए दिया है, अगर कुछ स्टैग्नेटेड है, कुछ स्टैग्नेशन है अंदर, फ्लम पूरा जम गया है, तो वो बाहर निकलने के लिए, जो होल्डिंग हो गया है उसको बाहर निकालने के लिए हम ऑरेंज दे रहे हैं। और ये राइट हैंड इंडेक्स फिंगर में ये जल तत्व को कम करने के लिए हम येलो कलर दे रहे हैं। अगर कुछ पानी जैसा कुछ है अंदर जम गया तो वो बाहर निकलेगा। अगर येलो से काम नहीं हो रहा है तो आप स्काई ब्लू भी इस्तेमाल कर सकते हो। ये लंग जॉइंट है, यहाँ पे पर्पल और ब्लैक लगा सकते हैं। अगर कुछ इन्फेक्शन थोड़ा कुछ बच गया है तो वो क्लियर हो जाएगा। ये लंग रिफ्लेक्स है, यहाँ पे हमने स्काई ब्लू, ऑरेंज एंड पर्पल डालेंगे। लंग को स्ट्रेंथन भी कर रहे हैं। ठीक है, और जो भी फ्लम कुछ है वो क्लियर हो जाएगा। हम दोनों मेथड में ट्रीट कर रहे हैं। ठीक है, इंसेक्ट सिस्टम और स्टैंडर्ड सिस्टम में। और अगर थ्रोट में भी थोड़ा किचकिच जैसा है तो थ्रोट रिफ्लेक्स में स्काई ब्लू लगा सकते हैं। और ये वेट कफ के लिए जैसे मैंने बताया था पहले, ये लंग रिफ्लेक्स में आप थोड़ा सा जिंजर भी रख सकते हो। थोड़ा सा जिंजर लेके उसको क्रश करके उसको लंग रिफ्लेक्स में लगा दीजिए, सिर्फ आधे घंटे। इससे भी आपको ये वेट कफ जो है बहुत जल्दी आपको राहत मिलेगी। ठीक है, अब ये सब हो गया वेट कफ के बारे में। ये सब कोल्ड के सिम्टम्स हैं। अभी हम देखेंगे ये ड्राई कफ के बारे में। ड्राई कफ का मतलब है लंग्स में हीट ज़्यादा है। ठीक है, इसको हम कैसे रेमेडी ला सकते हैं कलर थेरेपी में। ये ड्राई कफ के लिए ये सब कलर सेम होता है, लेकिन यहाँ पे जहाँ पे राइट हैंड इंडेक्स फिंगर में जहाँ येलो लगाया है वहाँ पे ग्रीन दे दीजिए, ताकि वो जो हीट है वो कम हो जाएगा।
लेकिन ये ग्रीन कहीं पे भी यूज़ करने से पहले आप पूरा जांच कर लीजिए अपने बॉडी को, ये हीट ही है, ठीक है। नहीं तो अगर ग्रीन कहीं पे भी लगाएंगे तो और ज़्यादा कोल्डनेस इंक्रीज हो जाएगा। वो ग्रीन लगाने से पहले आप इंश्योर कीजिए आपका यूरिन बहुत येलो है और आपका बॉडी बहुत हीट है, ठीक है। ये करके ये ग्रीन कलर इंस्टेड ऑफ येलो के अलावा येलो मत डालिए, सिर्फ ये डार्क ग्रीन डालिए राइट हैंड इंडेक्स फिंगर में। और लंग रिफ्लेक्स में रात को आप थोड़ा सा इतना सा बनाना लीफ ले लीजिए, पीस ऑफ बनाना लीफ एंड पुट इट हियर, यहाँ पे उसको टेप से चिपका दीजिए, पूरे रात छोड़ दीजिए और आपको ये ड्राई कफ कंप्लीटली कंट्रोल में आ जाएगा, ठीक है। जब तक ये कम ना हो जाए आप ये 2-3 दिन के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। ये करके देखिए और डेफिनेटली मुझे अपना कमेंट्स बताइए। मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।